भागलपुर में मौसम के लगातार बदलते मिजाज का सीधा असर लोगों की सेहत पर पड़ रहा है। खासकर छोटे बच्चों में बीमारियों का प्रकोप तेजी से बढ़ा है। भागलपुर सदर अस्पताल में इन दिनों मरीजों की भीड़ काफी बढ़ गई है। इलाज के लिए न सिर्फ भागलपुर बल्कि बांका और मुंगेर जिलों से भी लोग पहुंच रहे हैं। डॉक्टरों के मुताबिक बच्चों में बुखार, खांसी, जुकाम, डायरिया और त्वचा संबंधी बीमारियों के मामले ज्यादा सामने आ रहे हैं। बदलते मौसम और वातावरण में बढ़ती नमी को इसकी मुख्य वजह माना जा रहा है। अस्पताल प्रशासन ने बढ़ती भीड़ को देखते हुए आवश्यक व्यवस्थाएं शुरू कर दी हैं, ताकि सभी मरीजों को समय पर इलाज मिल सके। चिकनपुर से किस लिए आना हुआ है? कान में दाना, कान दिखाना डॉक्टर को। ये कितने देर से लाइन में है? 2 घंटा। 2 घंटा और कितने देर लगेगा? अब पता नहीं, बोला कि सर्वे खत्म हो गया उसका। अभी पर्ची कटाने के लिए हाँ, वो टोपी यहाँ से निकलेगी तब पर्ची कटवाएंगे। दिक्कत नहीं हो रही है? बहुत दिक्कत हो रही है कि परेशानी बढ़ी है जी। क्या नाम है आपका? मेरा नाम मीना। हाँ? कितना देर से हैं लाइन में? बहुत 1 घंटा हो गया। और कितना लगेगा? कितना लगेगा ये हमको मालूम नहीं है। परेशानी हो रही है लाइन में? धूप भी ज्यादा परेशानी है। इलाज कराने में हाँ, इलाज दिक्कत हो रहा है। जाना भी है लाइन बहुत लंबा बहुत लंबा है। क्या नाम हुआ? गीता कुमार।